अगर आपको कफ और खांसी बहुत ज्यादा हो रही है और कई दिन हो गए और आप ठीक नहीं हो रहे हैं तो एक घरेलू नुस्खा आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आपको एक पान लेना है, पान का पत्ता, जी हाँ वही पान जो आप बाहर भी खाते होंगे। उस पान को सिंपल सादा पत्ता लेना है आपको, उसके अंदर कुछ भी ऐड नहीं करना है। 1 गिलास पानी लीजिए और उस पान को उस पानी में उबाल लीजिए। जब वो आधा गिलास रह जाए तो आपकी रेमेडी बिल्कुल रेडी है, उसको छान लीजिए और ये आप सोने से पहले या खाली पेट आप इसका सेवन कर सकते हैं। आप देखेंगे कि कुछ ही दिन में आपको जो कफ बन रहा था, बलगम बार बार निकल रहा था, या फिर आपकी खांसी थी जिसको बिल्कुल भी आराम नहीं आ रहा था, वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी और बिना किसी दवाई के भी आप हेल्दी रख पाएंगे अपने आप को। अपनी हेल्थ से जुड़ी हुई जानकारी के लिए जुड़े रहिए।